टॉपिक तो मेरा टाइसन है आज का। सो दिखाती हूँ। Square one, here again. No surprise, I'm back for more. Not gonna play pretend. आपको मेरा टाइसन क्या करता है आज, बहुत रोज मुझे जो सताता है, परेशान करता है, तो आप लोगों को बताती हूँ कि कैसा करता है। सो मिलते हैं मेरे टाइसन से। ये मेरा प्यारा सा कैट है, इसका नाम है टाइसन, पर्शियन कैट है। मुझे बहुत परेशान करता है ना टाइसन। अभी इसने मेरी हेयर स्टाइल तो फाड़ दिया है। ada lagi cepat deh. Tunani lagi cepat kok. Ada lagi cepat deh. Tunani lagi cepat kok. Kita bisa begini ada lagi cepat kan? Bisa perlu. Jadi cepat ya bu. Hati ada lagi cepat deh. Malunya ada berapa? Lihat ada lagi cepat deh. Ada dah. Ada kami cepat deh. Ada kami cepat. क्या मेरी चप्पल की तरह अल्लाह कौन आ रहा है टाइसन वहां से? हाँ बेटा ये जल्दी बच्चा है नवाजी रही तो ऐसा कौन आ रहा है बेटा उठ जा क्या मार या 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 यो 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 टाइसन कहाँ बैठा है बेटा? बाहर आ, बाहर आ, अंदर आ, अंदर आ, अंदर आ, अंदर आ, उतर नीचे, नीचे उतर, नीचे उतर।